Hello everyone. Today we are going to discuss Hofstede's model of cultural dimensions. Globalization के इस युग में different countries की multinational companies international business operations perform कर रही हैं. So उन business activities में बहुत सारे cross cultural issues arise हो सकते हैं. Culture एक organization में काम करने वाले members की thinking और behavior को influence करता है, साथ ही उस बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन और नेगोशिएशन को भी अफेक्ट करता है. सो हॉफस्टेडिस मॉडल हैज़ ट्राइड टू मेजर एंड डिवेलप द डायमेंशंस थ्रू विच इंडिविजुअल डिफरेंसेस इन डिफरेंट कंट्रीज कैन बी असेस्ड एंड अंडरस्टूड. इट शोज द इफेक्ट्स ऑफ अ सोसाइटीज कल्चर ऑन द वैल्यूज ऑफ इट्स मेंबर्स एंड हाउ दीज वैल्यूज रिलेट टू बिहेवियर. So first of all, we will discuss the meaning of culture. Hofstede defines culture as the collective programming of the human mind which distinguishes the members of one society or group from those of another. And this programming of the human mind is having the impact of different factors like values, attitude, beliefs and customs. Now we'll discuss the cultural model of Hofstede. There are different cultural dimensions included in this model. We'll discuss these dimensions in detail in the next slide. Now we'll have an overview of these. The first dimension is power distance. So what is power distance? Power distance index considers the extent to which inequality and power are tolerated. Power distance index वो dimension है जिसमें कि हम ये consider करते हैं कि किस extent तक एक organization में इनइक्वालिटी और पावर को टॉलरेट किया जा सकता है लोअर लेवल पर काम करने वाले फॉलोअर्स के द्वारा. हम उनके व्यू पॉइंट से इस एक्सटेंट को स्टडी करते हैं. और ये पावर डिस्टेंस एक ऑर्गेनाइजेशन में लो भी हो सकता है और हाई भी हो सकता है. अगर एक ऑर्गेनाइजेशन में लोअर लेवल पर काम करने वाले फॉलोअर्स अपने सुपीरियर्स के ऑर्डर्स को ब्लाइंडली फॉलो करते हैं, देन इट इज़ कॉल्ड दैट देर इज़ अ हायर पावर डिस्टेंस. एंड इफ देर इज़ पार्टिसिपेटिव डिसीजन मेकिंग, डिसेंट्रलाइज्ड डिसीजन मेकिंग है, इन दैट केस इट इज़ सेड दैट देर इज़ लो पावर डिस्टेंस. कंट्रीज लाइक मैक्सिको, साउथ कोरिया एंड इंडिया, वहाँ पर हायर पावर डिस्टेंस है. और कुछ कंट्रीज में लोअर पावर डिस्टेंस है लाइक ऑस्ट्रिया एंड इज़राइल. Next is time orientation. Time orientation dimension considers the extent to which society views its time horizon. ये consider करता है कि एक organization का long term growth perspective है या short term. Short term decision making की जाती है या फिर long term growth को ध्यान में रखकर decisions लिए जाते हैं और negotiations की जाती हैं. That is included into time orientation. Next is uncertainty avoidance. Uncertainty avoidance index considers the extent to which the uncertainty, ambiguity, risk and uncertain situations are tolerated. It means ये dimension consider करती है कि एक organization में uncertain, unknown और unexpected events के लिए और risk के लिए क्या attitude adopt किया जाता है, क्या वहाँ पर uncertainty avoidance high है या कम है. That is considered in uncertainty avoidance. Next is masculinity. Masculinity refers to the values, attitudes, achievement, aggressiveness that is placed towards gender equality. And this can be male or female. Do tarah ki aspects hai is point mein. One is feminine and second is masculine. Feminine culture वो culture है that is having the features like a female, and masculine culture is that culture that is having the features like a male. So masculine culture value competitiveness, ambition and material possessions. वो culture जिसमें कि dominant value होती है success, money and things, वो होता है आपका masculine culture. और वो culture जिसमें feminine features, female like features पोजेस करता है, डोमिनेंट वैल्यू होती है उसमें केयरिंग फॉर अदर्स एंड क्वालिटी ऑफ लाइफ, दैट इज कॉल्ड फेमिनाइन कल्चर.
Next is individualism. Individualism refers to the extent to which the people are expected to stand up for themselves. इंडिविजुअलिज्म में दो एस्पेक्ट्स होते हैं. एक है एक पर्सन अपने पर्सनल गोल्स को ज़्यादा महत्व देता है और दूसरा ग्रुप के गोल्स को, ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को ज़्यादा महत्व दिया जाता है. सो अगर एक ऑर्गेनाइजेशन में पर्सनल गोल्स को ज़्यादा महत्व दिया जाता है, दैट इज़ कॉल्ड इंडिविजुअलिस्टिक अप्रोच, इंडिविजुअलिस्टिक ओरिएंटेशन. और अगर एक ऑर्गेनाइजेशन में ग्रुप के गोल्स को महत्व दिया जाता है, टीम वर्क होता है, देन इट इज कॉल्ड कलेक्टिविज्म. सो दीज आर द डायमेंशंस. नाउ वी विल डिस्कस दीज डायमेंशंस इन डिटेल, दैट इज लो वर्सेस हाई. सो फर्स्ट डायमेंशन वाज द पावर डिस्टेंस. पावर डिस्टेंस हैज टू एस्पेक्ट्स. वन इज हायर पावर डिस्टेंस कल्चर. हायर पावर डिस्टेंस कल्चर क्या है? वो कल्चर जिसमें कि जो नेगोशिएटर्स हैं एक हायरार्किकल स्ट्रक्चर में कंफर्टेबल होते हैं. सीनियर मेंबर जो टीम का है वो डिसीजन मेकर होता है और बाकी जो लो लेवल पे काम करने वाले एम्प्लॉयज़ हैं, फॉलोअर्स हैं, वो उनके डिसीजन को फॉलो करते हैं. ये डिस्टेंस इंडेक्स इंडिकेट करता है एक ऐसा कल्चर जहाँ पे इनइक्वालिटी और पावर डिस्टेंसेस को, डिफरेंसेस को एक्सेप्ट किया जाता है, ब्यूरोक्रेसी को एनकरेज किया जाता है, रैंक और अथॉरिटी को ज़्यादा रिस्पेक्ट दी जाती है, लोअर लेवल एम्प्लॉयज़ ब्लाइंडली सुपीरियर्स के ऑर्डर्स को फॉलो करते हैं. कंट्रीज़ लाइक मैक्सिको, साउथ कोरिया, इंडिया में इस तरह का कल्चर प्रेवलेंट है. नेक्स्ट है लो पावर डिस्टेंस कल्चर. वो कल्चर जहाँ पे नेगोशिएटर्स एक ओपन स्ट्रक्चर में कंफर्टेबल होते हैं. सभी लेवल्स पे हर एक एम्प्लॉई का पार्टिसिपेशन होता है. एक फ्लैट ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर होता है. डिसेंट्रलाइज्ड डिसीजन मेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी है. पार्टिसिपेटिव स्टाइल ऑफ मैनेजमेंट है जिसमें कि हर एक एम्प्लॉई के पास राइट है दैट दे कैन पार्टिसिपेट इन द डिसीजन मेकिंग प्रोसेस. और लोअर पावर डिस्ट्रीब्यूशन है. Hofstede found in his study that power distance is greatest in Malaysia and it is lowest in Austria and Israel. Next is long-term orientation. It is related to the time orientation. So long-term orientation वो orientation होती है जिसमें जो negotiators होते हैं वो ज़्यादा patient होते हैं और वो future पर ज़्यादा focus करते हैं और long-term growth के लिए short-term success को डिले कर दिया जाता है. बिकॉज दे फोकस ऑन अचीविंग द लॉन्ग टर्म सक्सेस. लॉन्ग टर्म ग्रोथ को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है लॉन्ग टर्म ओरिएंटेशन में. नेक्स्ट इज शॉर्ट टर्म ओरिएंटेशन. शॉर्ट टर्म ओरिएंटेशन में जो नेगोशिएटर्स हैं शॉर्ट टर्म रिजल्ट्स और क्विक अग्रीमेंट्स में एंटर करना चाहते हैं. इट शो करती है, दिस ओरिएंटेशन शोज द फोकस ऑन द नियर फ्यूचर, जिसमें कि हम लॉन्ग टर्म गोल्स को ध्यान में नहीं रखते. शॉर्ट टर्म गोल्स को ध्यान में रखकर शॉर्ट टर्म प्रॉफिट अर्निंग मोटिव रखा जाता है. सो कंट्रीज लाइक इंडिया दे हैव अ लॉन्ग टर्म ओरिएंटेशन एंड कंट्री लाइक USA दे हैव अ शॉर्ट टर्म ओरिएंटेशन. नेक्स्ट इज हाई अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस. हाई अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस इंडिकेट करते हैं कि जो नेगोशिएटर्स हैं वो रिस्क नहीं लेना चाहते, दूसरी पार्टी पर वो इजिली ट्रस्ट नहीं करते. हाई अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस इंडेक्स इंडिकेट करता है लो टॉलरेंस फॉर अनसर्टेनिटी, एम्बिग्यूटी एंड रिस्क टेकिंग. और वो हम मिनिमाइज कैसे करेंगे उन अनसर्टेन सिचुएशंस को? बाय फॉलोइंग द स्ट्रिक्ट रूल्स एंड रेगुलेशंस. उन ऑर्गेनाइजेशंस में बहुत स्ट्रिक्ट रूल्स और रेगुलेशंस फॉलो किए जाते हैं, अथॉरिटीज़ के द्वारा बनाए जाते हैं. हर एक एम्प्लॉय उनको ऑनेस्टली फॉलो करता है जिसके द्वारा वो रिस्क को मिनिमाइज करते हैं. कंट्रीज लाइक जापान, स्पेन एंड जर्मनी, ये कंट्रीज ऐसी हैं जहाँ पर हाई अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस है. वहाँ पर क्लियर कट रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉर्मुलेट किए जाते हैं एंड दीज आर वेलकम्ड एंड हाईली रिस्पेक्टेड बाय द एम्प्लॉयज. नेक्स्ट इज लो अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस इन विच द नेगोशिएटर्स आर मोर लाइकली टू टेक रिस्क. दे वॉन्ट टू टेक रिस्क. वो इजली दूसरी पार्टी पर विश्वास कर लेते हैं. रिस्क टेकिंग एबिलिटी होती है. अनसर्टेन सिचुएशंस
की टॉलरेंस पावर उनकी जो कि हाई होती है, वो अनसर्टेन सिचुएशंस को टॉलरेट कर सकते हैं. और इट इज़ प्रेवलेंट इन द स्वीडिश कंट्रीज जहाँ पर लो अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस है. और जो ऐसी कंट्रीज होती हैं जहाँ पर लो अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस होते हैं, वो कंट्रीज ज़्यादा एंटरप्रेन्योरियल और इनोवेटिव नेचर की होती हैं. एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स और इनोवेटिव स्किल्स वहाँ पर ज़्यादा पाई जाती हैं. नेक्स्ट इज कलेक्टिविस्ट कल्चर. कलेक्टिविस्ट कल्चर वो कल्चर होता है जिसमें ग्रुप गोल्स पर फोकस किया जाता है. पर्सनल गोल्स को ध्यान में ना रखकर ग्रुप के गोल्स को इम्पोर्टेंस दी जाती है और ग्रुप की वेलबींग को ध्यान में रखा जाता है जब भी कोई डिसीजन लिया जाता है. अ पर्सन सेल्फ इमेज इन दिस कैटेगरी इज डिफाइंड एज वीक, दैट इज कॉल्ड कलेक्टिविस्ट कल्चर. लोगों की टेंडेंसी होती है टू बिलोंग टू अ ग्रुप एंड एक्सचेंज ऑफ लोयलिटी, दैट इज कॉल्ड कलेक्टिविस्ट कल्चर. नेक्स्ट इज इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर. इस तरह की कल्चर में नेगोशिएटर्स फोकस करते हैं सब्सटेंशिव इश्यूज पे रादर देन ऑन रिलेशनशिप बिल्डिंग. मींस ग्रुप एक्टिविटीज पे फोकस नहीं करते, ग्रुप के गोल्स पे फोकस नहीं करते. पर्सनल गोल्स को अटेन करने के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है और इसमें जो एक पर्सन की सेल्फ इमेज है दैट इज डिफाइंड एज आई. द टेंडेंसी ऑफ द पीपल इज टू लुक आफ्टर themselves एंड their फैमिलीज. लोगों की टेंडेंसी सिर्फ अपने और अपनी फैमिली के बारे में सोचने की होती है. एंड Americans, दे फॉलो दिस इंडिविजुअलिस्टिक अप्रोच. इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर उनका होता है बिकॉज Americans आर रेडी टू गो टू कोर्ट अंगेंस्ट अथॉरिटीज एंड ईच अदर टू क्लेम देयर राइट्स. एंड Hofstede फाउंड इन स्टडी, ऑफस्टेड ने अपनी स्टडी में फाइंड आउट किया कि जो वेल्दी कंट्रीज हैं उनकी हायर इंडिविजुअलिस्टिक स्कोर्स हैं और जो पुअर कंट्रीज हैं उनके लोअर इंडिविजुअलिस्टिक स्कोर हैं. वो कलेक्टिविज्म की तरफ ज़्यादा जाती हैं, कलेक्टिविज्म स्कोर उनका हाई है और इंडिविजुअलिस्टिक स्कोर कम है पुअर कंट्रीज़ का. लाइक कंट्रीज़ USA, कैनेडा, डेनमार्क, स्वीडन, ये ऐसी कंट्रीज़ हैं जो वेल्दी कंट्रीज़ हैं और इनका इंडिविजुअलिस्टिक स्कोर ज़्यादा है, हायर है एज़ कंपेयर टू द पुअर कंट्रीज़ लाइक पाकिस्तान. बट जापान इज़ एन एग्जेप्शन. जापान इज़ अ वेल्दी कंट्री बट दे हैव अ कलेक्टिविस्ट कल्चर. वहाँ पर पार्टिसिपेटिव डिसीजन मेकिंग होती है, ग्रुप गोल्स को पर फोकस किया जाता है रादर देन द पर्सनल वेलबींग. नेक्स्ट इज फेमिनिस्ट कल्चर. फेमिनिस्ट कल्चर वो कल्चर है जिसमें जो नेगोशिएटर्स हैं कोऑपरेटिव सॉल्यूशंस की तरफ देखते हैं. फेमिनाइन फीचर्स उसमें पोजेस करता है इस तरह का कल्चर. फेमिनाइन फीचर मींस फीमेल लाइक फीचर्स. क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स होती हैं? फ्लूइड जेंडर रोल्स हैं, मॉडेस्ट, नर्चरिंग एंड कंसर्न विद द क्वालिटी ऑफ लाइफ, केयरिंग फॉर अदर्स. इस तरह की फीचर्स इस कल्चर में पाई जाती हैं. एंड कंट्रीज लाइक नॉर्वे, दे हैव अ फेमिनिस्ट कल्चर. नेक्स्ट इज मैस्कुलाइन कल्चर. मैस्कुलाइन कल्चर वो कल्चर है जिसमें कि जो नेगोशिएटर्स हैं उनमें मैस्कुलाइन फीचर्स पोजेस करते हैं. दे हैव अ डिस्टिंक्ट जेंडर रोल्स, असर्टिव होते हैं, कंसनट्रेटेड हैं मटेरियल अचीवमेंट्स पे, वेल्थ बिल्डिंग, मनी माइंडेड एक्टिविटीज़ होती हैं और जो डोमिनेंट वैल्यू होती है सक्सेस, मनी एंड थिंग्स है रादर देन द पर्सनल वेलबींग. क्वालिटी ऑफ लाइफ को ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती, मनी एंड मटेरियल अचीवमेंट्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है मस्कुलाइन कल्चर में. एंड द कंट्री लाइक जापान, दे हैव अ मस्कुलाइन कल्चर इन विच रिकग्निशन, एडवांसमेंट, इस तरह के एस्पेक्ट्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है. सो जापान इज हैविंग अ मस्कुलाइन कल्चर. सो दिस वॉज ऑल अबाउट Hofstede's कल्चरल डायमेंशंस. आई होप यू कैन अंडरस्टैंड ऑल द कंटेंट शेयर्ड एंड थैंक यू.